सो आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ लॉजिटेक की तरफ से लॉजिटेक का G413 कार्बन वाला कीबोर्ड। ये एक प्रीमियम रेंज कीबोर्ड है। सो लेट्स बिगिन। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। थोड़ा सा और ये प्रोडक्ट काफ़ी हेवी है। ये है इसका इनवॉइस। तो चलिए इनवॉइस को भी हटा लेता हूँ मैं। तो ये है एक इसका बॉक्स। तो पहले ये बॉक्स में से मैं इससे प्लास्टिक है, इसमें से मैं बाहर निकाल लेता हूँ इसको। G413 कार्बन और इसमें सिर्फ रेड RGB LED लाइट्स हैं जो कि काफ़ी प्रीमियम लगता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या कुछ लिखा हुआ है। एंड इन दिस साइड यहाँ पर है आपका USB जो कि एक पास ओवर USB भी है जो मैं आपको दिखा दूंगा। तो चलिए एक साइड सील ब्रोक कर लेते हैं। तो चलिए सील को मैं ब्रोक कर लेता हूँ एंड मैंने कर लिया है। एंड चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। ओके, सो आई थिंक देयर इज़ अनदर बॉक्स इनसाइड इट। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। ओके, इट्स डन। काफ़ी हेवी बॉक्स है, काफ़ी हेवी बॉक्स है। तो चलिए इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। एंड दिस इज़ आवर कीबोर्ड जो कि फुल मेटलिक है एंड द कीज़ आर प्लास्टिक। तो यही है कीबोर्ड। तो चलिए पहले इसका वायर को मैं निकाल लेता हूँ बाहर। तो वायर का लेंथ भी अच्छा है एंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पर आप दो USB से देख सकते हो। एक है फॉर द नॉर्मल कीबोर्ड इनपुट एंड द अदर इज़ फॉर द पास ओवर USB। तो इसको रख देते साइड में। काफ़ी हैवी है वैसे। और इसके साथ एक्स्ट्रा कुछ पेयर्स ऑफ कीज़ दिया गया है। तो चलिए इन पर भी एक गौर फरमाते हैं। तो चलिए ये मैं ओपन करके आप लोगों को दिखा देता हूँ कि क्या क्या कीज़ दिया गया है। तो यहाँ पर एक की ओपनर है। 1 से लेकर 5 तक कीज़ है। QWER क्वाड एंड ASG ये जो कीज़ है, जो गेमिंग कीज़ है वो है। और ये आपका ये ओपनर दिया गया है जिससे कीज़ ओपन किया जा सकता है क्वाइट ईजीली। तो चलिए इसको मैं फिर से अंदर डाल देता हूँ एंड दिखा देता हूँ कि बॉक्स में और क्या क्या चीज़ें हैं। ओके, सो ये चला गया अंदर। एंड अब भाई बॉक्स में चेक कर लेंगे। तो बॉक्स में और तो सिर्फ ये दोनों मैनुअल्स है। तो मैं ये आपको दिखा देता हूँ। ये इसका कुछ यूज़र गाइड वगैरह है। ओके, आई थिंक इट इज़ फोकस्ड राइट नाउ। तो देख सकते हो। एंड देयर इज़ वन अनदर बुकलेट। ये इसका सेफ्टी रिगार्डिंग कुछ है एंड वारंटी। तो टाइपिंग एक्सपीरियंस भी काफ़ी अच्छा है। काफ़ी मैकेनिकल साउंडिंग कीज़ है क्योंकि ये फुल्ली मैकेनिकल कीबोर्ड है एंड टाइपिंग एक्सपीरियंस इज़ क्वाइट गुड। सो आई थिंक ये वीडियो सभी को बहुत पसंद आया है। तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को फॉर द लेटेस्ट अपडेट्स। एंड बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिए टू रिसीव द नोटिफिकेशंस ऑफ माय एवरी वीडियो अपलोडेशन। सो दैट्स राइट। Thanks for watching this video guys. Have a nice day.